जिया कि आज आप अपना खेत में आया था। जिया कि देखो पीछे नज़ारा कितना शानदार हो रहा है। और यो देखो सीढ़ी के यहाँ घोंसलों बना में लीजिए। तो इसको अपन एक सीख मिल रही है कि सीढ़ी को रुकी खुद का कर तानी पची सी। तो आप तो इंसान जा आप मेहनत कर बाजू पीछे क्यों था है। और इका मायने बिल्कुल भी बरसात आवा है जना पानी 1% भी कौन पड़े। वो चिड़िया का घोंसला देखो आप कहता अपनी भाषा में चिड़िया का घोंसला। ये चिड़िया का घर है, इसे हम घोंसले कहते हैं। और सीढ़ी देखो कितनी प्यारी लाग रही थी देखो। और ठोक दो सारा भाई लाइक और कमेंट शेयर और फॉलो तो करनू से जरूर जरूर ये बात मान तो कहणु लाग रहे थे।